गांधी तीर्थ निसर्गाच्या सानिध्यात महात्मा गांधींच्या जीवनावरील जगातील पहिले मल्टीमीडिया म्युझियम आजच भेट द्या गांधी तीर्थ जैन हिल्स जळगाव अधिक महिला गांधी फाउंडेशन डॉट नेट करा किसी अधिकारी की रिटायरमेंट हो कैसी तो हम बोलेंगे जलगाँव के होम डीवाइस प्रमोद पवार जी जैसी खास बात यह है कि कई बार रिटायरमेंट से पहले अधिकारी छुट्टी डाल देते हैं लेकिन अपने अंतिम दिन अंतिम ड्यूटी के क्षण तक डी होम प्रमोद पवार साहब ने अपनी सेवाएं दी प्रेरणा हॉल जलगाँव का स्पेशल आईजी जी दत्तात्रेय कराड़े साहब के हाथों से उद्घाटन किया गया इस पूरे बागदौड़ की जिम्मेदारी स्वयं प्रमोद पवार साहब ने अपने कंधों पर ली थी जिसके कारण स्पेशल आईजी दत्तात्रेय कराडे साहब की भी वे सराहना के पात्र बने हैं अपने लंबी सर्विस के दौरान प्रदीप पवार साहब ने हमेशा से प्रमोद पवार साहब ने हमेशा से प्रयास किए हैं कि वे पुलिस दल के लिए समाज के लिए और देश के लिए कुछ अच्छा करें इसीलिए उनकी सेवा सेवानिवृत्ति पर उन्हें स्पेशल आईजी जी दत्तात्रेय कार साहब ने नासिक से जलगांव आकर खुद बधाइयाँ दी सराहना की अभिनंदन किया इस अवसर पर डॉक्टर महेश्वर रेड्डी पुलिस अधीक्षक जलगांव जिला एडिशनल एसपी अशोक नखाते एडिशनल एसपी पी गांव कविता नेरकर तथा डी संदीप गावित की प्रमुख मौजूदगी रही सबसे बड़ी बात है कि प्रमोद पवार साहब ने अनुकंपा तत्वों पर नौकरियां देकर उन परिवारों के ढेर सारी दुआएं और आशीर्वाद लिए हैं जिनके परिजन चल बसे थे और हमदर्दी सहानुभूति अनुपंका के तौर पर अपने कार्यकाल के अंतिम दिन अंतिम क्षणों में उन्होंने सिग्नेचर की इस वजह से कई लोगों ने कई अधिकारियों ने उनकी सराहना करते हुए उनका अभिनंदन किया आभार भी व्यक्त किया प्रस्तुत दृश्य आपको 28 अक्टूबर अर्थात ए एस आई भगवान इनके मृत्यु के समय के हैं जिनके परिजनों के लिए नौकरी की अनुकंपा तत्व की मांग इंडिया तीन चैनल सहित कई दर्शकों ने और कई लोगों ने की थी हम आभार व्यक्त करना चाहते हैं मेहरून के रहने वाले मोहम्मद हारून बागवान पद सहायक फौजदार सिटी पुलिस स्टेशन जलगांव इनका 28 अक्टूबर की सुबह देहांत इंतकाल हो गया तो ही जलगांव पुलिस दल एस और सरकार से अनुरोध किया जाता है कि इनके परिवार में से किसी एक व्यक्ति को अनुकंपा तत्वों पर नौकरी दी जाए और पुलिस दल में फिर से सेवा का शानदार अवसर प्रदान किया जाए हमने देखा कि ए एस आई भगवान के सुपुत्र अर्थात दानिश भगवान जिनके आंखें नम थी अपने पिता के ध्यान के समय उन्हें प्रमोद पवार जी के हाथों से नियुक्ति पत्र प्रदान किया गया है और वो अपने पिता की तरह से ही पुलिस डिपार्टमेंट में अपनी और देश की सेवा करेंगे अभिनंदन करते हम आभार व्यक्त करते हैं पुलिस अधीक्षक महोदय महेश्वर रेड्डी जी एडिशनल एसपी पी नखाते जी एस अर्थात संदीप जी और स्पेशल आई जी दत्तात्रय कराडे साहब का हमारी जिन्ह विनंती चांगलं काम करत असेल तर त्याचं श्रेय त्याला मिळत असेल तर पन्नास टक्के श्रेय असतं वेळेवर डबा देण्यापासून संध्याकाळी आल्यानंतर डोकं खाणं त्यापासून सगळ्यात गोष्टी तुमचा आत्मग्ल असतो तुम्हाला तुमचा पती किंवा तुमचा घरातली व्यक्ती हा नोकरीत किती व्यस्त असतो त्याला प्राण किती द्यायचा आणि त्याला किती सांभाळून घ्यायचा मला खात्री आहे की तुम्ही सगळेच जण हे तुम्ही तुमच्या घरातल्या पोलीस हातीत असणाऱ्या व्यक्तीशिवाय साजरे केले असेल हा तुमचा महा त्याग आहे तुमचं मी अभिनंदन करतो आणि आता याच्या सगळं आहे ते सर्व तुम्ही जे काय राहिलं असेल त्या सगळ्या इच्छा अपेक्षा तुम्ही एकत्रित पूर्ण करा एन्जॉय करा असं मी सांगतो आश्चर्य वाटलं म्हणजे आज शेवटी सुद्धा तुम्ही एक उद्घाटनाचा कार्यक्रम केला आपल्या प्रेरणा हॉलचं रिनोवेशन चालल्या असते तर मलाही अभिनंदन वाटलं की आपल्याला काहीतरी चांगलं केलं आहे त्याचं उद्घाटन करायला मला संधी मिळाली हे कौतुकच आहे आणि सगळ्यात आश्चर्य वाटलं की रिटायरमेंटच्या रिटायरमेंट मी तयारी केला जातो असं रिटायरमेंट बोलतो म्हणजे काय म्हणजे ते मला असं कल्पना की माझं आपलं लास्ट आता पाच वाजता रिक्रुटमेंट अपॉइंटमेंटेट होता की सर आपला नेत्र म्हणजे सीसीटी झालं होतं की सर्व जर माझी रिटायरमेंट चा आधीच पाहिजे ठीक आहे ते पण म्हणजे त्यांच्या मनापासून त्यांची इच्छा होती झालाय आपलं मल्टीपर्पज झालच की जो आज व्हायचं म्हणून त्यांची इच्छा होती ती पण झालं प्रेरणा माझं रिनोव्हेशनसाठी ती पण इच्छा होती ती पण झाली आणि त्यांचा